बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ू जब इंसान करता है तो वज़ू के अंदर मसनून ये है कि गरारा भी किया जाए, और गरारा का मतलब होता है अच्छी तरह हलक तक पानी पहुंचाना। ये वज़ू का हिस्सा है। लेकिन अगर आदमी ने रोज़ा रखा हुआ है तो रोज़े की हालत में उसे चाहिए कि वो गरारा ना करे, चाहे वो वज़ू कर रहा है, चाहे वो फ़र्ज़ गुस्ल कर रहा है, गरारा ना करे। इसलिए कि गरारे की हालत में अगर पानी हलक के अंदर चला गया तो इससे रोज़ा टूट जाएगा। इसीलिए रोज़े की हालत के अंदर वज़ू करते हुए या गुस्ल करते हुए गरारा नहीं करना चाहिए। पानी हलक में चला गया तो रोज़ा टूट जाएगा।